नमस्कार। आज हमारे साथ डॉक्टर अर्चना चावला जी, चंद्रकला चैरिटेबल ट्रस्ट की तरफ से राष्ट्र रत्न सम्मान समारोह में आज आपसे मैं पूछता हूँ, आपको यहाँ सम्मानित किया गया। सबसे पहले मैं आपको बधाई। डॉक्टर अर्चना चावला जी मोटिवेशनल स्पीकर हैं, रिसर्चर हैं और मल्टी टैलेंटेड व्यक्तित्व हैं, और इनके बारे में जितनी आज बातें मंच पे शेयर की गई वो मैं पूरा शेयर नहीं कर सकता। मैं चाहूँगा कि ये अपना परिचय खुद दें जिससे कि लोग जानें और प्रेरणा भी लें। और थैंक यू सो मच। मैं आई एम बेसिकली एन एजुकेटर, रिसर्चर, राइटर, मोटिवेशनल स्पीकर, आई एम अ फैमिली काउंसलर, आई एम अ करियर काउंसलर, एंड अपार्ट फ्रॉम दैट आई एम डूइंग सोशल वर्क सिंस 2004। आई एम प्रमोटिंग द वैल्यू ऑफ एजुकेशन इन एट माई प्लेस ऑल ओवर इंडिया, एंड आई वॉन्ट टू डू मोर फॉर द सोसाइटी। What I feel is education is the basic human right which everyone should get. Human rights are inborn rights. They can never be given, they can never be taken away by anyone. By birth we get all those rights. Basically I'm a humanitarian. I completed my research work, that is my PhD in law, in 2019. So basically I'm working for the protection of human rights, woman empowerment, child care, old age people care, and Chandrakala Charitable Trust is doing a remarkable work for the protection of human rights, for woman empowerment, for gender equality. They are working very hard, and I feel privileged and honored to be a part of this trust as a brand ambassador. So I'm promoting the value of education since 2004. I prepare students for law and judicial services by the name of Chawla Tutorials, which is working since 2004. And most of my students are assistant professors, government officials, judicial officers, practicing lawyers. So I'm so thankful that this trust has appointed me as their brand ambassador. So I want to do more work for the society, and today I'm very happy to be associated with this social work. Thank you so much। चंद्रकला चैरिटेबल ट्रस्ट से आपको ब्रांड अपॉइंट किया गया, ये अपने आप में बहुत अद्भुत है। और आपकी जो योग्यता है जो आपने अभी शेयर की, वास्तव में ये एक व्यक्ति में होना बहुत बड़ी बात है, और वुमेन एम्पावरमेंट की दिशा में भी ये एक बहुत बड़ी बात है, प्रेरणा है। जो आजकल की बच्चियाँ हैं, गर्ल्स हैं, उनको अगर आप कोई मैसेज देना चाहते हैं, क्योंकि आप इतने टैलेंटेड, इतनी यहाँ तक पहुँचे हैं, ये अपने आप में बहुत अद्भुत है। कैसे वहाँ तक पहुँचा जाए, आप मोटिवेशन स्पीकर हैं, उनको क्या प्रेरणा देना चाहेंगे, किस तरह से हम चलें, बच्चियाँ आज की चलें, आप क्या सोचते हैं? मेरा ये मानना है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज़ पास्ड अ नंबर ऑफ लॉज फॉर द अपलिफ्टमेंट ऑफ द वुमन। दे हैव पास्ड डाउरी प्रोहिबिशन एक्ट, दे हैव पास्ड डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट, दे हैव पास्ड मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट, दे हैव पास्ड इक्वल रिमनरेशन एक्ट, इन 2013 प्रोटेक्शन ऑफ वुमन फ्रॉम सेक्शुअल हरासमेंट एक्ट हैज बीन पास्ड। बट वॉट इज द नीड ऑफ द आवर? We should give emphasis on the education of the girl child. If the girl child is educated, basically, only then woman empowerment can be achieved. If we educate our daughters, if we love, basically, not only educate. I am an educated woman because my father has given me a lot of encouragement and education, and he supported me in every part of my life. So I want all parents should support their daughters. They should allow their daughters whatever they want to achieve in life. So they should be their pillar of strength behind their daughters. If we educate our daughters, we educate two families. Not only we educate two families, like women are coming out of their houses for social work. So if we must give emphasis on the education of the girl child. Education is the strong weapon in the hands of the woman, basically. No parliament, no government can give provisions
education can empower a woman, whatever it is. So we should give emphasis on the education. I'm not talking about the urban woman. I'm talking about the rural education, where girl has to sacrifice her education for the sake of brother's education. Because in COVID times, you see that a lot of girls are come. I mean, they are dropouts. Why? Because family has no money. पढ़ाने के लिए सो वट वी शुड एम्फेसिस ऑन द एजुकेशन ऑफ बोथ द चिल्ड्रन इक्वली वी शुड लव अवर डॉटर्स एज इक्वल टू अवर सन दैट इज माई मैसेज टू द सोसाइटी एंड टू द यूथ ऑफ दिस कंट्री एंड गर्ल्स दे शुड ऑल्सो आई मीन इफ दे आर आस्किंग फॉर मोबाइल फोन्स एंड एवरी थिंग फ्रॉम देयर पेरेंट्स आई मीन उनको पढ़ाई के लिए विजिट करना चाहिए इन सब चीज़ों की इरेडिकेशन तभी हो पाएगी कोई लॉ कुछ नहीं कर सकता है जब तक हम खुद डिटर्मिंड होके पढ़ाई के फील्ड में हम आगे बढ़ेंगे इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस आई ऑलवेज दैट वुमन शुड बेयर हर ओन एक्सपेंसेस वी शुड एजुकेट आवर डॉटर्स सो दैट दे शुड बेयर देयर ओन एक्सपेंसेस सो एजुकेशन इज द मोस्ट पावरफुल वेपन इन द हैंड्स ऑफ द वुमन व्हाट आई फील इज धन्यवाद आपने तो मुझे मोटिवेट कर दिया वास्तव में आपका तो बहुत बड़ा इंटरव्यू होना चाहिए क्योंकि आपको तो रोज सुना जाए और रोज प्रेरणा ली जाए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपको बधाई हम्बल थैंक यू सो मच